11 अगस्त को एक्ट्रेस जैकलीन फर्नांडिस ने अपना 39वां जन्मदिन मनाया। रिपोर्ट्स है कि 200 करोड़ के मनी लॉन्ड्रिंग केस में दिल्ली के मंडोली जेल में बंद ठग सुकेश चंद्रशेखर ने एक्ट्रेस को बर्थडे पर पर्सनल यार्ड गिफ्ट किया है। साथ ही सुकेश ने एक्ट्रेस के 100 फैंस को आईफोन 15 प्रो बांटने का ऐलान करते हुए जेल से उन्हें एक लव लेटर भी भेजा है। एक मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार लेटर में सुकेश ने जैकलीन को जन्मदिन की बधाई देते हुए यार्ड देने की बात कही है। उसने कहा है कि वो जैकलीन को वही यार्ड गिफ्ट करेगा जो उन्होंने साल 2021 में पसंद किया था। उस यार्ड पर लेडी जैकलीन लिखा होगा। सुकेश ने वादा किया है कि सारी टैक्स फॉर्मेलिटीज के बाद ही वो यार्ड इस महीने उन्हें डिलीवर किया जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, द YWN न्यूज।